क्या आप जानते हैं कि एक छोटी सी लड़की अनुशे अपने शरारती दोस्त पपी के साथ एक दिन कैसे एक जादुई चिराग ढूंढ लेते हैं और फिर उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल जाती है। ये दिलचस्प कहानी है अनुशे और उसके प्यारे दोस्त पपी की, जो एक जादुई चिराग ढूंढ लेते हैं। आप नहीं जानते ना कैसे? चले आए, मैं आपको बताता हूँ। एक दिन अनुशे और उसका प्यारा दोस्त पपी जंगल में घूमने निकले। दोनों नई जगह दरियाफ्त करने के बहुत शौकीन थे। अनुशे ने कहा, पपी देखना, आज हम कुछ खास तलाश करेंगे। पपी ने खुशी से दुम हिलाई और भौंकते हुए आगे बढ़ा। अचानक अनुशे ने एक चमकती हुई चीज देखी। अरे ये क्या है? उसने एक पुराने धूल से अटे हुए चिराग को उठाया। पपी ने उसे सूंघा और खुश होकर भौंकने लगा जैसे कोई बहुत खास चीज मिल गई हो। अनुशे ने चिराग को कपड़े से साफ किया और अचानक धुआं निकलने लगा। धुएं से एक बड़ा नीला जिन नमूदार हुआ, जो जोर से बोला, मैं जिन हूँ, मैं तुम्हारी 3 ख्वाहिशात पूरी करूंगा। अनुशे और पपी जिन को हैरत से देखते रह गए। अनुशे ने थोड़ी देर सोचा और कहा कि मेरी पहली ख्वाहिश है कि हमें चॉकलेट और खिलौने चाहिए। जिन मुस्कुराया और ताली बजाई और अगले ही लम्हे उनके इर्द गिर्द खिलौने और चॉकलेट की बारिश होने लगी। पप्पी तो खुशी से उछलने लगा। अनुशे ने कहा, मेरी दूसरी ख्वाहिश ये है कि मेरा प्यारा दोस्त पपी मुझसे बात कर सके। जिन ने जादू किया और पपी ने अचानक कहा, हेलो अनुशे, मैं बात कर सकता हूँ। अनुशे ने हैरत से कहा, है ये कैसे हो गया? अब अनुशे कुछ देर सोचने लगी कि तीसरी ख्वाहिश क्या होनी चाहिए। फिर अनुशे ने कहा कि मेरी तीसरी ख्वाहिश ये है कि जंगल में एक जादुई पार्क हो जहाँ सब जानवर खेल सके। जिन ने एक जादुई हरकत की और अचानक जंगल का एक हिस्सा खूबसूरत पार्क में बदल गया। जिन ने कहा, अब मेरी जिम्मेदारी पूरी हो गई, मुझे वापस चिराग में जाना होगा। अनुशे और पपी ने जिन का शुक्रिया अदा किया। जिन मुस्कुराते हुए धुएं में बदल गया और चिराग में वापस चला गया। अनुशे और पपी ने जिन के चिराग को संभाल कर रख लिया ताकि वो कभी भी जरूरत पड़ने पर उसे दोबारा बुला सकें। वो दोनों खुशी खुशी पार्क में खेलने लगे। कभी कभी छोटी छोटी चीजें भी बड़ी जादुई कहानियों का आगाज बन सकती हैं। अनुशे और पपी की ये कहानी हमें सिखाती है, दोस्ती, मुहिम जोई और नेक दिल होना जिंदगी को खूबसूरत बना देता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अनुशे और पपी ने उस चिराग को संभाल कर अपने पास क्यों रख लिया था? इसके लिए अगली कहानी का इंतजार करें।